हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल इलेक्ट्रिकल हब में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एक टॉपिक बताने वाला हूँ। ये है मेरे पास होम थिएटर, और कई बार ऐसी समस्या आती है होम थिएटर में कि हमारे वॉल्यूमों को बढ़ाने और घटाने टाइम हमें काफ़ी सरसराहट की आवाज़ सुनाई देती है, या कभी वॉल्यूम हमारा अपने आप कम हो जाता है, अपने आप ज़्यादा हो जाता है, बेस आता है, जाता है, साउंड आती है, जाती है, और सरसराहट से चिड़चिड़ चिड़चिड़ अलग टाइप की आवाज़ आती रहती है। तो वहाँ पे उस केस में ये देख सकते हैं, इसके जो पुराने वाले वॉल्यूम है हमारे, ये हमारे ख़राब हो चुके होते हैं। इसको मैं साइड में रख दे रहा हूँ, और ये है मेरे पास नए वाले। इसको हम इंस्टॉलेशन करेंगे और उसके बाद देखेंगे इसमें जो साउंड क्वालिटी है हमारी पहले जैसी आ रही है या नहीं आ रही है। क्योंकि अगर हमारा साउंड वॉल्यूम घुमाने से साउंड किरकिराहट होती है, अप डाउन होता है, सही से वॉल्यूम इंक्रीज नहीं होता है, डिक्रीज नहीं होता है, बेस नहीं होता है, तो वहाँ पे ज़्यादातर हमारी ये वॉल्यूम की ही प्रॉब्लम होती है। तो मैं यहाँ पे इसको पहले चेंज कर लेता हूँ और फिर आपको मैं दिखाता हूँ। और दोस्तों, अगर आप चैनल में फर्स्ट बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर लेना, साथ में बेल आइकन का बटन दबा देना, जिससे होगा क्या, मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड ऐसी वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। तो मैं कर लेता हूँ इनको चेंज। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसके ट्रैक पूरे क्लीन कर लिए हैं, और बाकी अब मैं इनको यहाँ पर लगा के हम इसमें कर लेंगे यहाँ पर सोल्डर। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारे जॉइंट मेरे यहाँ पे लग चुके हैं, और अब हम इसको ऑन करके देखेंगे जो हमारी सरसराहट सी इसमें रहती है वो है या नहीं। तो लाइट हमारी जल चुकी है ये, और किसी भी तरीके की हमारी यहाँ पे कोई भी सरसराहट नहीं है। इससे पहले हमारी यहाँ पे एक सरसराहट सी आ रही थी, जिससे हमारे बेस में भी और स्पीकर में भी, दोनों में ही हमारी यहाँ पे, बाकी ये मेरा ऑक्स का रहा ये देख सकते हैं, ये हमिंग से आ रही है इसको लगाने पे, ये यानी मेरा यहाँ पे क्लियर हो चुका है। तो मेरे पास अलग से कोई फ़ोन नहीं है कि इसमें मैं म्यूजिक चेक करूं, लेकिन मेरा काम जो है कंप्लीट हो चुका है। पहले ये घुमाने में, हिलाने में इस तरीके से, तो इसमें जो मेरे यहाँ पे 2 स्पीकर रखे पड़े हैं, इसमें मेरी सरसराहट सी आ रही थी। तो दोस्तों, यहाँ पे ये क्लियर हो चुका है। तो इस तरीके से भी आप क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपके वॉल्यूम घुमाने में ही अगर सरसराहट ऑन करने के बाद इसको एडजस्ट करने में आ रही है, तो यहाँ पे इस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। वीडियो चले तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।